अगर आपके घर पे भी ऐसा एसी है तो इसे अभी फेंक दो, क्योंकि हम इस टेबल फैन को इस एसी में कन्वर्ट करने वाले हैं। हाँ बड़े भाई, ये वही टेबल फैन है जिसके आगे अगर आप गलती से बैठ गए तो आपकी आत्मा के भी पसीने छूट जाते हैं। तो चलो भाई इसे एसी बनाया जाए। हवा देने के लिए हम पीछे की तरफ से हवा खींचता है और आगे की तरफ हवा छोड़ता है। तो हम इसके लिए एक बोतल ले लेंगे जिसके अंदर बर्फ जमी हो। फिर कुछ इस प्रकार का तार ले लेंगे और उसको पीछे की तरफ अटका देंगे, और फिर ये बोतल लेंगे, उसको यहाँ पे रख देंगे और तार को अच्छे से बांध देंगे ताकि बोतल गिरे नहीं। और फिर जैसे ही भाई मैंने पंखा चालू किया ना, आप मानोगे नहीं, इतनी तेज ठंडी हवा आई है ना भाई, मजे ही आ गए। और एंड में मेरा भाई बैठा और उसने भी ठेंगा दिखा दिया।